एक पुराने ज़माने के गांव में सब्ज खेतों की खुशबू और बेलों की घंटियों की आवाज़ गूंजती थी। वहीं एक मेहनती किसान हाजी रहमत अपनी ज़मीन पर हिल चलाता था। रहमत सादा मगर बाइज्जत ज़िंदगी गुजारता था, मगर उसके दिल में एक गम छुपा था। उसका बेटा नबील जो राह से भटक चुका था। नबील दिन भर दोस्तों के साथ हंसी मजाक करता, गांव की गलियों में आवारा फिरता। मेहनत से उसे जैसे चिढ़ थी। कभी कुएं के पास लड़कियों को छेड़ता, कभी दूसरों पर हंसता। सब लोग उसे नापसंद करने लगे थे। बाप ने बारहा समझाया, बेटा इज्जत सबकी होती है, दूसरों का दिल मत दिखाओ। मगर नबील हंसता रहा, जैसे बात सुनी ही ना हो। एक दिन रहमत हिल चलाते चलाते रुक गया। उसने आसमान की तरफ देखा और दिल ही दिल में दुआ की, ऐ अल्लाह मेरे बेटे को हिदायत दे। रात ढुली, रहमत बैलगाड़ी के पहिए से टेक लगाए खामोश बैठा रहा। चांदनी में उसकी आंखों से आंसू बह रहे थे। गांव में मेला लगा। नबील अपने नए दोस्तों के साथ हंसता खेलता वहां पहुंचा। रंग, रोशनी, शोर, हर तरफ जिंदगी थी। मगर नबील ने वहां एक गलत हरकत की। एक शरीफ लड़की को छेड़ा और देखते ही देखते मेला हंगामे में बदल गया। लोग नबील के पीछे दौड़े। वो भाग निकला, मगर इज्जत जा चुकी थी। सारी गांव की जबान पर उसका नाम था। अगले दिन रहमत अपने बेटे के पास पहुंचा। सबके सामने कहा, बेटा तूने मेरे बुढ़ापे की लाज बेच दी। नबील ने हंसते हुए कहा, अब्बा लोग क्या कहेंगे, इससे क्या फर्क पड़ता है। रहमत जमीन पर बैठ गया, आंखों में आंसू लिए बोला, फर्क पड़ता है बेटा, बहुत फर्क। गांव के बुजुर्ग इकट्ठे हुए। फैसला हुआ कि नबील मीलों में नहीं जाएगा, अपनी हरकत छोड़ दे। मगर नबील ना बदला। वो फिर मेले में गया। झगड़ा हुआ और वो जमीन पर गिर गया। इस बार हमेशा के लिए चुप। शाम ढल चुकी थी। लोग नबील को जख्मी हालत में घर लाए। रहमत के कदम लड़खड़ा गए। नबील बाप की गोद में लेटा था। कमजोर आवाज में बोला, अब्बा मुझे माफ कर दो। रहमत के आंसू टिपने लगे। काश तू पहले समझ जाता बेटा। अगले लम्हे नबील की सांस टूट गई। अगली सुबह गांव में सन्नाटा था। हुआ भी जैसे रुक गई थी। रहमत अपने बेटे की कब्र के पास बैठा खामोश था। वो बोला, ये अंजाम हर उस जवान के लिए सबक है जो गुनाह को खेल समझता है। और बैल गाड़ी पर सवार होकर वापस खेतों की तरफ चल दिया। वक्त सबको बदल देता है, मगर जो वक्त की नसीहत ना समझे वो खुद बदल दिया जाता है। रहमत के आंसू टिपने लगे। काश तू पहले समझ जाता बेटा।